So we are going to discuss about the impact of simultaneous decrease in demand and supply on equilibrium price and equilibrium quantity. ठीक है, simultaneous का मतलब समझते हो ना, कि अगर demand में change आया, as a result supply में भी simultaneously change आ गया. So let us say any commodity, say X, its demand decreases. So suppliers will decrease the supply as well. So what happens when there is a simultaneous decrease? You take your bag from there, Japish, and keep your notebook here. Is this the way to sit in the class or do work? Already two notebooks are there. So what happens when there is a simultaneous decrease in demand and supply? What happens to the equilibrium price? Chalks ki demand kam ho gayi due to lockdown. As a result, chalk ke suppliers ne iski supply bhi decrease kar di. To iska chalk ki quantity aur price ke upar kya asar padega? Same rahenge? Kam ho jayega? Quantity kam ho jayegi. Haan. तो बाकी सबने कल क्या सुना है? सिर्फ दीपांशु ने लेक्चर सुना है? आप लोगों ने कल सुना नहीं? इट डिपेंड्स हाउ मच इज द चेंज इन डिमांड एंड हाउ मच इज द चेंज इन सप्लाई एज अ रिजल्ट ऑफ दैट. देयर इज नो आंसर टू द क्वेश्चन के सप्लाई दैट प्राइस विल इंक्रीज डिक्रीज और रिमेन सेम. द आंसर इज इक्विलिब्रियम प्राइस मे चेंज, इट मे नॉट चेंज. It depends upon what? Whether the decrease in demand is equal to decrease in supply or less than decrease in supply or greater than decrease in supply. So there are three possible situations. Number one, decrease in demand is equal to decrease in supply. So this is the case when, say, demand of the commodity decreases by 10%, as a result supply also decreases by 10%. Suyash, supply also decreases by 10%. In this case, equilibrium price will remain the same. So that's how we will prove it, show it with the help of diagram. सबसे पहले एक्सेस बना लीजिए, साथ साथ वेट नहीं करनी है कि बाद में बनाएंगे फिर समझ नहीं आएगा. एक बॉक्स बना लेंगे रेक्टेंगुलर, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे. अब इसमें पहला जो पॉइंट है वो E1 है और दूसरा E है, लाइक दिस. ठीक है, यू हैव टू मेक टू क्रॉसेस, वन फ्रॉम E एंड अदर फ्रॉम E1. फर्स्टली फ्रॉम E, सो दिस इज योर सप्लाई कर्व and this is demand. Market is in equilibrium at point corresponding to E. Equilibrium quantity is and equilibrium price is. Now demand decreases, demand curve shifts towards new demand curve, D1. D1 kahan se niklega? E1s. And new supply curve, S1, D1, D1 intersects S1, S1 at point corresponding to E1, equilibrium quantity and equilibrium price. Thus, when
decrease in demand, equilibrium price remains, and equilibrium price decreases to OM1. Quantity the decrease hi honi hai har bari. Clear hai? Diagram draw kar lijiye. इसकी एक्सप्लेनेशन यू विल राइट. सुयश एनी डाउट बेटे, क्या हो गया बच्चे, हैं नहीं समझ में आया? सेकंड केस, डिक्रीज इन डिमांड इज ग्रेटर देन डिक्रीज इन सप्लाई. सप्लाई डिक्रीज हुई 40%, सॉरी डिमांड डिक्रीज हुई 40%, सप्लाई ओनली डिक्रीजेस बाय 50%, 20%. ठीक है, सो इन दिस केस व्हाट विल बी द इंपैक्ट ऑन इक्विलिब्रियम प्राइस, लेट अस सी. लाइन से बॉक्स बना दीजिए, रेक्टेंगुलर बनाना है क्योंकि डिक्रीज लेफ्ट को शो होना है ना, तो स्पेस छोड़नी है. ई से क्रॉस, डिमांड डिक्रीजेस, डिमांड कर्व शिफ्ट्स टुवर्ड्स लेफ्ट. तो क्योंकि डिक्रीज ज्यादा शो करना है तो ज्यादा लेफ्ट को शिफ्ट कर देते हैं. D1, सप्लाई डिक्रीज हुई, सप्लाई का भी लेफ्ट को शिफ्ट हुआ, ठीक, लेकिन कम रहेगा डिक्रीज, तो इसके नजदीक रखेंगे हम SS के. S1, intersects, both these curves intersect at point, corresponding to E1, equilibrium price. क्या impact पड़ा? क्वांटिटी भी कम हो गई, इक्विलिब्रियम प्राइस भी कम हो गया. अगर किसी को अभी भी डायग्राम बनाना नहीं आया, यू कैन आस्क बेटे. अनन्या डायग्राम बन, खुशी so explanation would be clear to you now. From where do we start the explanation? Market is in equilibrium at point corresponding to E. ये सबका सेम है क्योंकि हमने सेम ही पॉइंटर्स रखे हैं, ठीक है. With decrease in demand, demand curve shifts towards left, new demand curve, supply also shifts towards left, new supply curve. D1 intersects S1, corresponding to E1, ठीक है, सबकी सेम है, बस डिक्रीज है तो डिक्रीज लिख दो, इंक्रीज है तो इंक्रीज लिख दो, पॉइंटर्स तो वही है, OP1, OP1, ठीक. ओके, थर्ड केस, डिक्रीज इन डिमांड लेस देन डिक्रीज इन सप्लाई. डिमांड डिक्रीज हुई 20%, सप्लाई डिक्रीज हो गई कमोडिटी की 40%.
क्रॉस बनाएंगे बॉक्स के साथ, डिमांड डिक्रीज हुई, डिमांड कर्व लेफ्ट को शिफ्ट हुआ, कम शिफ्ट शो करना है तो डीडी के नजदीक बना रही हूं मैं डी वन। विष्णूर आप ड्रॉ कर लोगे बेटे, कुछ नहीं होता, ज्यादा कंजम्पशन नहीं होनी पेन की, 9 नोटबुक की। सप्लाई भी डिक्रीज हुई, सप्लाई का लेफ्ट को ज्यादा शो करना है हमने डिक्रीज, तो ज्यादा लेफ्ट को शो कर। ठीक, कहां पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं, OM1 OP1। तो क्या इंपैक्ट पड़ा, इक्विलिब्रियम प्राइस, इक्विलिब्रियम क्वांटिटी कम हो गई। ड्रॉ कर लीजिए, सिंपल एप्लीकेशंस ऑफ टूल्स ऑफ डिमांड एंड सप्लाई। सो फार वी हैव स्टडीड दैट इन अ परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट प्राइसेस ऑफ कमोडिटीज आर डिटरमाइंड बाय डिमांड एंड सप्लाई फोर्सेस। सो let us study the two applications of these tools of demand and supply in view of government intervention। government do tarike se market mein intervene karti hai, yani market forces mein intervene karti hai। jab commodity ke prices kaun determine kar raha hai, market forces। तो बेसिकली गवर्नमेंट का प्राइस डिटरमिनेशन में कोई रोल नहीं है, प्राइसेस कैसे डिटरमिन हो रहे हैं, मार्केट फोर्सेस। बट नाउ वी विल बी स्टडिंग टू केसेस इन विच गवर्नमेंट इंटरवीन्स इन द मार्केट। ठीक है, हाउ डज गवर्नमेंट इंटरवीन, गवर्नमेंट इंटरवीन्स इन टू वेज, वन इन द फॉर्म ऑफ प्राइस सीलिंग and another price floor। So first of all let us take the case of price ceiling। समझ लो पहले क्या है price ceiling और कहां पर कैसे apply किया जाता है। Let us take the case of wheat market। India जैसी developing country में wheat का price जब हम market forces से determine करते हैं, ठीक है, तो वीट या कोई भी एसेंशियल कमोडिटी, मेडिसिन हो गई, इनकी सप्लाई कम रहती है। एज अ रिजल्ट ऑफ मार्केट फोर्सेस जो प्राइस डिटरमाइन होता है वो काफी हाई हो जाता है। समझो इस बात को, ड्रॉ नहीं करना, जस्ट फॉर रेफरेंस ये डिमांड कर्व है वीट का, ये सप्लाई कर्व है। अगर सप्लाई कम हो जाती है, नेचुरल कैलेमिटीज इंडिया में आती रहती हैं, ठीक है, पेस्ट लग गए, क्रॉप खराब हो गई, सप्लाई डिक्रीज हो जाएगी, सप्लाई कर्व ये हो जाएगा, प्राइस ये फिक्स हो गया, पहले ये हो रहा था अब ये फिक्स हो गया, यानी प्राइस हाई फिक्स हो रहा है। और ऐसा रहता ही है, हमारा जो सप्लाई है वो एसेंशियल कमोडिटीज की इंडिया जैसी डेवलपिंग कंट्रीज में लो रहती है। सो एज अ रिजल्ट द प्राइस विच इज फिक्स्ड ऑफ एसेंशियल कमोडिटीज इन दीज कंट्रीज इज क्वाइट हाई। सो दिस इज द डिमांड कर्व, दिस इज द सप्लाई कर्व, दिस प्राइस इज डिटरमाइंड ओपी, से इट इज
₹40 पर केजी, वीट जो है वो ₹40 पर केजी पे बिक रही है. नाउ व्हाट विल हैपन इन अ कंट्री लाइक इंडिया, ₹40 पे सब लोग इसको अफोर्ड नहीं कर पाएंगे. हमारी गवर्नमेंट फूड सिक्योरिटी इंश्योर नहीं कर पाएगी. कर पाएगी? ₹40 पे जो गरीब लोग हैं वो वीट को अफोर्ड नहीं कर पाएंगे. ठीक है, बट प्राइसेस तो मार्केट फोर्सेस से डिटरमिन होने हैं. परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट है. सो व्हाट शुड बी डन? गवर्नमेंट वुड इंटरवीन, गवर्नमेंट इंटरफेयर करेगी. गवर्नमेंट प्रोड्यूसर को बोल देगी भाई ये तो बहुत हाई प्राइस है, ऐसे है कि आप ₹30 से ज्यादा प्राइस नहीं चार्ज करोगे कंज्यूमर से. गवर्नमेंट ने एक लिमिट लगा दी. क्या लगा दी? लिमिट. अ लिमिट, मैक्सिमम लिमिट बियॉन्ड विच अ सेलर कैनॉट चार्ज प्राइस फ्रॉम द कंज्यूमर. दिस सीलिंग इज ऑल्सो लिमिट. कैन यू सी बियॉन्ड इट? सो विच मीन्स दैट इट हैज इम्पोज्ड अ लिमिट. सो दैट्स वाई द प्राइस जो कि गवर्नमेंट लगाती है, जो एक लिमिट गवर्नमेंट इंपोज करती है, उसको सीलिंग प्राइस कह देती है. सीलिंग प्राइस क्यों? क्योंकि इसके बियॉन्ड सेलर अपना अपनी वीट को बेच नहीं सकता. नाउ दिस प्राइस वुड बी अबव इक्विलिब्रियम प्राइस और बिलो इक्विलिब्रियम प्राइस. आई हैव आस्क्ड वन क्वेश्चन, ये प्राइस इक्विलिब्रियम प्राइस के ऊपर रहेगा या इक्विलिब्रियम प्राइस के नीचे रहेगा? देख लो, नीचे ही रहेगा ना. ₹40 मार्केट ने फिक्स किया तो सीलिंग उससे नीचे ही रहेगी ना. सीलिंग प्राइस, सीलिंग ऊपर होती है लेकिन सीलिंग प्राइस नीचे होना इक्विलिब्रियम प्राइस. ठीक है, सो लेट अस से गवर्नमेंट ने कहा भाई ये OP1 ₹30 प्राइस फिक्स कर देना है, आपने ₹30 से ज्यादा कोई भी चार्ज नहीं करेगा. यहां पर फिर एक प्रॉब्लम आ जाएगी. क्या प्रॉब्लम? यहां पर लो प्राइस है तो सप्लाई कम हो जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी, यानी देयर विल अराइज द सिचुएशन ऑफ एक्सेस डिमांड. गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से प्राइस फिक्स करके पॉलिसी बना के अनाउंसमेंट करके चली गई. अब देखा यहां पे क्या हुआ, जब प्राइस लो हो गया तो रश लग गया बायर्स का खरीदने के लिए. सेलर कुछ भाग गए, अरे ₹30 पे कौन बेचेगा, पड़ी रहने दो, हम तो बेचेंगे ही नहीं. ठीक है, तो इसका मतलब सबकी डिमांड फुलफिल, फिर पार्शियल हंगर की सिचुएशन. पहले वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे तो भूखे थे, अभी वो अफोर्ड कर पा रहे हैं लेकिन अवेलेबिलिटी नहीं है तो भूखे हैं. ठीक है, सो इसकी कोई सोल्यूशन, क्या सोल्यूशन रहेगी इसकी? हाउ टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम? दिस प्रॉब्लम इज सॉल्व बाय द स्ट्रेटजी और कॉन्सेप्ट ऑफ राशनिंग. कोटा फिक्स कर दो, लिमिट फिक्स कर दो, जितने बायर्स आए सबको मिलेगा लेकिन एक लिमिटेड क्वांटिटी मिलेगी. ऑन दिस बेसिस अवर पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम वर्क्स, PDS विच रन्स थ्रू अ नेटवर्क ऑफ फेयर प्राइस शॉप्स, राशन शॉप्स. यस, जिसमें हर बायर उस प्राइस के ऊपर जो कि गवर्नमेंट ने फिक्स किया हुआ है, उस प्राइस के ऊपर एक लिमिटेड कोटा, फिक्स्ड कोटा एसेंशियल कमोडिटी का ले सकता है. इजंट इट? पता है सबको? सो लिख लो प्राइस सीलिंग के बारे में. प्राइस सीलिंग मींस अ मैक्सिमम प्राइस ऑफ द कमोडिटी, मैक्सिमम प्राइस ऑफ द कमोडिटी विच द सेलर्स can charge from the buyers. Maximum price, it refers to the maximum price
of a commodity which the sellers can charge from the buyers. The government fixes this price. The government fixes this price lower than the equilibrium price. Lower than the equilibrium price so that poor can afford it. So that poor can afford it. ये डायग्राम बनाएंगे हम. Write down above is the case of, have you drawn? Okay, take your time.